Hello everyone, welcome to our channel Education for All. Today we have discussed about B.ed second semester Sociological Foundation of Education ର Unit-1 chapter. Unit-1 ରେ ରହିଛି Sociology and Education. ଆମେ ମାନେ এই ଭିଡ଼ିଓରେ 1.1 ଯାହା ଯେଉଁଥିରେ କି ମିନିଂ ନେଚର ଆଣ୍ଡ ସ୍କୋପ୍ ଅଫ୍ ସୋସିଓଲୋଜି ବିଷୟରେ ଲେଖା ଅଛି ତ ସେଇ ବିଷୟରେ ଆମେ ଡିସ୍କସ୍ କରିବା। ତ এই ଗୋଟିଏ ଭିଡ଼ିଓରେ ମୁଁ ଆଶା କରୁଛି ଯେ ଆପଣ ମିନିଂ ନେଚର ଆଣ୍ଡ ସ୍କୋପ୍ ଅଫ୍ ସୋସିଓଲୋଜି ବିଷୟରେ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଜ୍ଞାନ ପାଇପାରିବେ ଏବଂ ଏହା ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଏକ୍ଜାମ୍ରେ ଆନ୍ସର୍ କରିବା ପାଇଁକା ଯଥେଷ୍ଟ ସହଯୋଗୀ ହେବ। ତ ୟୁନିଟ୍ 1.1ର ଫାର୍ଷ୍ଟ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ରହିଛି, ହ୍ୱାଟ୍ ଇଜ୍ ମିନିଂ ଅଫ୍ ସୋସିଓଲୋଜି, ଏକ୍ସପ୍ଲେନ୍ ନେଚର ଆଣ୍ଡ ସ୍କୋପ୍ ଅଫ୍ ସୋସିଓଲୋଜି। ତ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଦେଖିବା ଆମେ ମିନିଂ ଅଫ୍ ସୋସିଓଲୋଜି ବା ସୋସିଓଲୋଜିର ମିନିଂ କ'ଣ। Sociology is the systematic study of society and human social behavior. तो सोशियोलोजी होउची कोन ना सोशियोलोजी होउची समाजर सुचिंतित सुव्यवस्थित अध्ययन एवं मनुष्यर सामाजिक व्यवहार बा ह्यूमन सोशल बिहेवियर। समाज रे मनुष्य किपरि व्यवहार करूची, तार आचार विचार, तार चाली चलन समाज रे कोन, तो ए सब विषय रे अध्ययन हमें को विषय रे करबा, सोशियोलोजी विषय रे ही करबा। Sociology has been derived from the two words societas, which means society, and logos, which means science. So from etymological point of view, sociology is the science of society. तो sociology दीटा वर्ड रु आसी अछि, गोटे हैला societas जार अर्थ होउचे समाज एवं logos जार अर्थ होउचे साइंस। So from etymological point of view, sociology होउचे कोन ना sociology is the science of society. तो सोशियोलोजी होउची समाज विज्ञान बा सोशियोलोजी होउची सेही विज्ञान जहा कि समाज ऊपर पर्यवेसित। द वर्ड सोशियोलोजी वाज फर्स्ट गिवन बाय फ्रेंच फिलोसोफर एंड मैथमेटिशियन ऑगस्ट कम्टे। ही वाज नोन एज द फादर ऑफ सोशियोलोजी। तो ये सोशियोलोजी वर्ड प्रथमे जने दार्शनिक तथा गणितज्ञ ऑगस्ट कम्ट तांको द्वारा डिराइव करा जायथिला बा तांको द्वारा दिया जायथिला। से तांको ही कहा जाय कोन आमर सोशियोलोजी जनक। सोशियोलोजी स्टडीज द बिहेवियर ऑफ ह्यूमन इन ग्रुप। तो सोशियोलोजी आउ कौन करे ना आमर ह्यूमन बिहेवियरटा गोटे ग्रुप रे रहिले तो ह्यूमन बिहेवियरटा तार किपरि होई थाए ताहाकु मध्य अध्ययन करे कि सोशियोलोजी। तो फास्ट जदि मीनिंग ऑफ सोशियोलोजी आमर क्वेश्चन आसीथिबो तो आपण जो पॉइंट गुडा को फास्ट डिस्कशन करे से पॉइंट गुडा को लिखि परिबे, तापरे दुई तीनटा दार्शनिकंकर दुई तीन जन दार्शनिकंकर स्टेटमेंट गुडा को लिखि परिबे। तो फास्ट में दार्शनिक डनकान कर स्टेटमेंट लिखिचे। से डनकान कौन कहितले सोशियोलोजी विषय रे ना सोशियोलोजी इज द साइंटिफिक स्टडी ऑफ द प्रोसेसेस ऑफ इंटरैक्शन ऑफ पर्सन्स। तो सोशियोलोजी होउची हमर वैज्ञानिक अध्ययन कहार ना आमर मनुष्य मनुष्य भितर कथोपकथन बा वार्तालापर वैज्ञानिक अध्ययन ही सोशियोलोजी। एक कथा किए कहितले डनकान कहितले। तापरे आउ जने दार्शनिक आसिले मैक्लेभर एंड पेज। तो से कौन कहितले ना सोशियोलोजी इज द सोशल रिलेशनशिप। सोशियोलोजी होउची आमर सामाजिक संपर्क आउ कौन ना द नेटवर्क ऑफ रिलेशनशिप वी कॉल सोसाइटी। आउ रिलेशनशिप रो नेटवर्क जहाँ को आमे कौन कहू समाज बोली कहि थाउ। तो एक कथा किए कहितले मैक्लेभर एंड पेज कहितले। तो आपरे देखिबा नेचर ऑफ सोशियोलोजी कौन। एग्जाम रे जदि मीनिंग नेचर एंड स्कोप ऑफ सोशियोलोजी पढ़िथिबो तो नेचर ऑफ सोशियोलोजी टाको एपरि डायग्राम आकार कले अट्रैक्टिव लागिबो। तेणु आपण मैंने यहपरि बोधे करेंगे। नेचर ऑफ सोशियोलोजी फास्ट डायग्राम रे कौन लिखी ना इट इज प्योर साइंस नॉट अप्लाइड साइंस। सोशियोलॉजिस्ट आर सर्व द सोसाइटी बीइंग साइंटिफिक कंसर्न्ड विथ सोशल फैक्ट नॉट गिव सॉल्यूशन टू आवर प्रॉब्लम्स कैटेगोरिकल नॉट नॉर्मेटिव डील्स विथ जनरल नॉट स्पेसिफिक लिंक्स इन एवरीडे डायरेक्शन। तो नेचर ऑफ सोशियोलॉजी से पॉइंट गुड़ाक आम डिटेल एलाबोरेट कर बुझा। तो फर्स्ट पॉइंट आसला इट इज प्योर साइंस एंड नॉट एन अप्लाइड साइंस। तो सोशियोलॉजी कौन ना प्योर साइंस साइंस रो थियोरेटिकल पार्ट एंड नॉट एन अप्लाइड साइंस। तो यार अर्थ कौन माने सोशियोलॉजी होउची थियोरेटिकल नॉट प्रैक्टिकल। ओके यहाँ पर आसला सेकेंड पॉइंट कौन ना इट डील्स विथ द जनरल एंड नॉट विथ द स्पेसिफिक और पर्टिकुलर। तो यह कौन ना यह जनरल फैक्ट को पर्यवेसित जनरल फैक्ट उपर पर्यवेसित एवं यह स्पेसिफिक पर्टिकुलर कदा भी नुहे।
तीन नंबर पॉइंट रे कौन आसला ना बीइंग साइंटिफिक इट इज रेशनल एंड एम्पिरिकल। तो ए साइंटिफिक वैज्ञानिक तो वैज्ञानिक सोशियोलॉजी ता सहित कौन ना इट इज रेशनल एंड एम्पिरिकल। तो यह रेशनल एंड एम्पिरिकल माने कौन नॉलेज बेस्ड नॉलेज उपरे पर्यवेसित। सोशियोलॉजी डज नॉट गिव सॉल्यूशन टू आवर प्रॉब्लम्स। तो सोशियोलॉजी आमर प्रोब्लेम रो सॉल्यूशन कदा भी दे नहीं। फिफ्थ नंबर पॉइंट आसला इट इन्वेस्टिगेट एवरीथिंग ऑब्जेक्टिवली सो इट इज कैटेगोरिकल एंड नॉट नॉर्मेटिव। तो ये जहाँ भी हो यह कौन करे ना जेकोसी जिनिस प्रोब्लेम रो सॉल्यूशन टाको से इन्वेस्ट करे ऑब्जेक्टिवली एंड से यह कौन कह जाए कैटेगोरिकल नॉट नॉर्मेटिव। तो सोशियोलॉजी आइडेंटिफाइज द प्रॉब्लम्स बट सॉल्विंग ऑफ द प्रॉब्लम्स डिपेंड्स ऑन सोसाइटी। तो सोशियोलॉजी कौन करे ना प्रोब्लेम गुड़ा को आइडेंटिफाई करे चिन्हट करे किंतु यार सॉल्यूशन दिए ना। ए सॉल्यूशनटा कहा ऊपर डिपेंड करे कहा ऊपर निर्भर करे ना सोसाइटी ऊपर निर्भर करे समाज ऊपर ही यार सॉल्यूशनटा निर्भर करे। इट डज नॉट गिव द सॉल्यूशन टू आवर प्रॉब्लम्स। तो यह कौन सॉल्यूशन प्रदान करे ना आम प्रॉब्लम रो। 7 नंबर पॉइंट आसला सोशियोलॉजी इज कंसर्न्ड विथ सोशल फैक्ट्स इट हेल्प्स इन एनालाइजिंग ह्यूमन नीड्स। तो सोशियोलॉजी कौन करे ना यह कहा ऊपर पर्यवेसित सोशल फैक्ट ऊपर पर्यवेसित यह कौन करे ना ह्यूमन नीड को ह्यूमन रो मनुष्यर आवश्यकता को एनालिसिस करिबारे सहायता करे। 8 नंबर पॉइंट आसला सोशियोलॉजी हैज लिंक्स इन एवरी डायरेक्शन एंड फील्ड्स। तो सोशियोलॉजी रो अनेक गुड़िए दिग सहित एवं अनेक गुड़िए क्षेत्र सहित तार संपर्क रही कनेक्शन रही क्या ऊपर कनेक्शन रही क्या सहित संपर्क रही ना इट इज द पार्ट ऑफ सोशल साइंस व्हिच लिंक्स विथ अदर सब्जेक्ट्स सच एज पॉलिटिक्स इकोनॉमिक्स स्टैटिस्टिक्स जियोग्राफी एंड लॉ। तो यही सब सब्जेक्ट उपरे सोशियोलॉजी मध्य कनेक्शन अर्थात लिंक रही। तो यहाँ पर देखा स्कोप ऑफ सोशियोलॉजी। स्कोप ऑफ सोशियोलॉजी को आम यहपर डायग्राम उपाय कर अट्राक्टिव हम। तो स्कोप ऑफ सोशियोलॉजी आसूँ रूरल सोशियोलॉजी अर्बन सोशियोलॉजी जेंडर कल्चर सोशियोलॉजी सोशल साइकोलॉजी ग्रुप्स ह्यूमन रिलेशन क्लास इंडस्ट्रियल सोशियोलॉजी। तो यहाँ पर गोटे गोटे करके आम एलाबोरेट कर बुझा। एक आसला कल्चर ना इट इंक्लूड्स हाउ कल्चर इज हैंडेड ओवर टू कमिंग जनरेशंस through agencies like the school, the home, the religious organization, the play groups, etc. तो सोशियोलॉजी केमिति हैंडओवर होउची हमर आगामी पीढ़ी को बा आगामी जनरेशन को ना यह एजेंसी माध्यम रे। तो यह गोटे जनरेशन रो अन्य जनरेशन को कौन होउची हैंडेड ओवर होउची बा प्रोवाइड होउची बा ट्रांसफर होउची जहाँ भी कहि परिबे। तो से एजेंसी गुडी कौन कौन ना द स्कूल हेउ कि घर हेउ कि रिलीजियस ऑर्गेनाइजेशन कौन सी पवित्र अनुष्ठान हेउ आमर प्ले ग्रुप्स हो। तो ये सब माध्यम आमर कल्चरटा आमर संस्कृतिटा गोटे पीढ़ी रु अन्य पीढ़ी को ट्रांसफर होची। तो यहाँ भी गोटे स्कोप ऑफ सोशियोलॉजी। नेक्स्ट स्कोप ऑफ सोशियोलॉजी होची ह्यूमन रिलेशन। सोशियोलॉजी ऑफ एजुकेशन स्टडीज द रिलेशन ऑफ एजुकेशन टू वेरियस सोशल इंस्टीट्यूशन ऑफ ए ह्यूमन बीइंग सच एज फैमिली होम कल्चर एसेट्रा। तो ये सोशियोलॉजीटा आउ भी कौन करुच्ची ना सोशियोलॉजी ऑफ एजुकेशन आमर समाज सहित शिक्षाटा कौन करुच्ची ना आमर वेरियस सोशल इंस्टीट्यूशन जमीक आम रहा फैमिली हो होम हो कल्चर हो एमान मध्य संपर्कटा को आहुरी कौन करुच्ची निबिड़ करुच्ची। तो यहाँ आसला रूरल एंड अर्बन सोशियोलॉजी ना इट डील्स विथ द एनालिसिस ऑफ एजुकेशनल सिचुएशंस इन वेरियस जियोग्राफिकल कॉन्टेक्स्ट एग्जांपल एजुकेशनल सिचुएशन इन रूरल एंड अर्बन एरियाज एसेट्रा। तापर आसला जेंडर इट प्रोवाइड्स एन अंडरस्टैंडिंग ऑफ द प्रॉब्लम्स रेसिज्म एंड जेंडर डिस्क्रिमिनेशन एसेट्रा। तो यह कौन करुच्ची ना बुझा को आमको जो प्रोब्लेम गुड़ाक अच्छी बुझा को आमको साहाय्य करुच्ची जमीती को प्रोब्लेम रहा ना रेसिज्म रहा रेसिज्म कहले गोरा कला भेदभाव एगुड़ा सहित वर्ण वैषम्य नीति आम जानी। तो तार से प्रोब्लेम गुड़ाक आमको बेटर अंडरस्टैंडिंग का साहाय्य करुच्ची किए सोशियोलॉजी आउ जेंडर डिस्क्रिमिनेशन रे आमको साहाय्य करुच्ची। आउ कौन करुच्ची ना क्लास ना इट स्टडीज द रोल ऑफ द स्कूल्स एंड क्लासरूम्स इन सोशलाइजेशन ऑफ द स्टूडेंट्स। तो आमको पिलाटी को सोशलाइजेशन सामाजिकीकरण करने स्कूल एवं क्लासरूम महत्व रोचे। तो यह भी गोटे स्कोप ऑफ सोशियोलॉजी। तो यहीपरि भाव आम जदि नोट्स माध्यम आपन को भल लगी मो पाठ पढ़ा तेज आम चैनल को लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर करंतु। धन्यवाद।